फ्रेंड्स, आपका प्रखर टेक ग्रुप में फिर से स्वागत है। आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ एक टूल, जिसे गूगल का टूल है, उसे कहते हैं गूगल ट्रांसलेटर। एक्चुअली ये गूगल ट्रांसलेटर है क्या? ये आपके लिए एज इंग्लिश ट्यूटर का काम करेगा। इंग्लिश ट्यूटर में क्या होता है वो आपको बताते हैं किस तरह से इंग्लिश आप बोलें, लिखें या सुने। तो आप घर बैठे अगर अपना इंग्लिश का कोई भी टास्क कंप्लीट करना चाहते हैं, कोई ईमेल लिखना चाहते हैं, किसी को कोई इंग्लिश मैसेज करना है, या किसी को खुश करने के लिए इंग्लिश में कोई क्यूट भेजनी है, लेटर लिखना है एंड ऑल। और कभी कभी ये होता है कि हम सोचते हैं कि कोई हमें उन वर्ड्स को ही इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दे जो एक्चुअली हम कहना चाहते हैं, और ज़्यादा हम इंटरेस्ट लेते नहीं है कोई हमें पूरी इंग्लिश सिखाए एंड ऑल। लेकिन हम चाहते हैं जो हम बोलना चाहते हैं सिर्फ वो कोई हमारा कन्वर्ट कर दे और हम बता दें। या घर पर ही हमारे बच्चे जो इंग्लिश मीडियम में होते हैं, तो एक्चुअली हम लोग कभी कोशिश करते हैं कि इन्हें हम हिंदी में कैसे उन्हें समझा दें। तो उसके लिए बहुत ही सिंपल टूल है गूगल ट्रांसलेटर। किसी तरह की पेमेंट, बिल्कुल फ्री टूल है आपके लिए। और इसे किस तरह से चलिए यूज़ करते हैं वो आपको बता देते हैं। इसमें एक्चुअली हम पहले एक नॉर्मल वर्ड को ट्रांसलेट करेंगे, फिर एक पैराग्राफ को इंग्लिश टू हिंदी, फिर उसके बाद आपको हिंदी टू इंग्लिश करके दिखाएंगे और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और सरप्राइजिंग थिंग आपको दिखाएंगे। तो उस सरप्राइजिंग थिंग को देखने के लिए मतलब वीडियो हमारा पूरा देखना पड़ेगा, और जिससे वो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। चलिए देखते हैं कैसे ये काम करता है। तो हमें नेट पर सर्च करना पड़ेगा गूगल ट्रांसलेटर। यहाँ पे आप देख रहे हैं गूगल ट्रांसलेटर की एक नॉर्मल शॉर्ट विंडो ओपन हो गई है। तो आपको जैसे किसी वर्ड्स की ट्रांसलेशन यहाँ पे बहुत ही अर्जेंट क्रिएट करनी है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बेड। तो आपको इंग्लिश यहाँ पे उसने डिटेक्ट कर लिया, और आपको अब जिस लैंग्वेज में भी कन्वर्ट करना है, जैसे मैंने हिंदी सिलेक्ट कर लिया यहाँ पर, दिस इज़ हिंदी। तो बेड मीन्स बोली। और भी जैसे मीनिंग आपको सर्च करनी है, लाइक लर्न। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही आपने लिखा बहुत ही इंस्टेंट उसने उसे यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया। अब आपको हम दिखाते हैं गूगल ट्रांसलेटर के मेन पेज पे जाके किस तरह से आप फुल ट्रांसलेशन या फुल पैराग्राफ को ईज़िली कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका गूगल ट्रांसलेटर पेज ओपन हो गया। तो यहाँ पर जो आपको लेफ़्ट साइड विंडो दिख रही है, इसे दिस इज़ कॉल्ड द इनपुट विंडो। जो राइट साइड आपको दिख रही है, दिस इज़ कॉल्ड राइट विंडो। तो इनपुट विंडो में आपको सिंपली वो टेंसेस देने हैं, वो सेंटेंस देना है जो आप किसी अदर लैंग्वेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं। और उसके लिए आपको यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करनी पड़ती है। अगर आप लैंग्वेज सिलेक्ट नहीं भी करते हैं इनपुट विंडो पे, तो वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। और साथ में आपको लेकिन जिस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, क्योंकि मैक्सिमम लैंग्वेजेस हैं, तो उसे डिटेक्ट करना तो गूगल के लिए पॉसिबल नहीं है। तो आप जिस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उसे यहाँ सिलेक्ट कर लीजिए। तो एक्चुअली अभी हम इंग्लिश टू हिंदी करना चाहते हैं। अब देखिए किस तरह से कोई इंग्लिश टेंस को वो हिंदी में कन्वर्ट कर देगा बहुत ही आसानी से। माय नेम इज़ पीटर। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा माय नेम इज़ पीटर, और बहुत ही इंस्टेंट गूगल ट्रांसलेटर ने उसे बहुत ही एक्चुअली ट्रांसलेट कर दिया। मेरा नाम पीटर है, वो भी एज अ सीरियल। ऐसा भी नहीं कि उसने कुछ आगे पीछे लिख दिया या मेरा पीटर नाम है या मेरा है पीटर नाम, कुछ भी। उसने माय नेम इज़ पीटर को एज अ हिंदी जो कन्वर्जन होना चाहिए उसने वो कन्वर्ट कर दिया, मेरा नाम पीटर है। अब इस सिंगल टेंस को हम कई लाइन में करते हैं, इसे हम और भी सेंटेंस देते लिखते उसे वो कन्वर्ट करता नहीं है। आई एम स्टूडेंट, आई लिव इन कानपुर। तो आप देख सकते हैं कि उसने 1, 2 और 3 तीनों सेंटेंसेस को बहुत ही एक्चुअली कन्वर्ट कर दिया जैसे वो कन्वर्ट होते हैं। माय नेम इज़ पीटर, मेरा नाम पीटर है, आई एम स्टूडेंट, मैं एक छात्र हूँ, और आई लिव इन कानपुर, मैं कानपुर में रहता हूँ। अब तो ये बात हुई कि जो हम कहना चाहते हैं उसने उसे हिंदी में कन्वर्ट कर दिया। अब हम देखेंगे क्या ये पूरा इंग्लिश का कोई पैराग्राफ, जैसे कोई चैप्टर का, जो बच्चों के नोटबुक में चैप्टर्स होते हैं, उसे क्या हिंदी में कन्वर्ट कर सकता है। तो उसके लिए अभी हम ट्राई करेंगे। एक इंग्लिश न्यूज़ चैनल के न्यूज़ वेबसाइट से एक न्यूज़ कंटेंट कॉपी करेंगे। चलिए, हमने जैसे कि यहाँ पर एक पैराग्राफ कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी, और उसे गूगल ट्रांसलेटर में पेस्ट करेंगे, कंट्रोल ए कंट्रोल बी। अब ये देखिए आपने कितने अच्छे तरीके से एज इट इज़ उसने वहाँ पर उसे कन्वर्ट कर दिया। इट इज़ नॉट अ पंक्चुअलिटी डेटा दैट वेरियस जोन्स ऑफ इंडियन लैंग्वेज हैव बीन मिसरिप्रेजेंटेटिव। ये न केवल पाबंदी के आंकड़े हैं जो भारतीय रेलवे के विभिन्न क्षेत्रों को गलत प्रस्तुत कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कितना सही
और एग्जैक्ट उसने एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दिया है। तो ये आपकी वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। कभी कभी कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो इंग्लिश में होते हैं और हमें समझ में नहीं आते कि इन्हें हम किस तरह समझे, फिर हम उस बंदे को ढूंढते हैं जो हमें इसका कुछ ट्रांसलेट करके कुछ हिंदी में या किसी लैंग्वेज में हमें समझा दे। तो गूगल ट्रांसलेटर आपके लिए समझ लीजिए वो फ्रेंड ये है जो आपको इंग्लिश में लिखे कंटेंट को हिंदी में बहुत अच्छे समझा सकता है। अब इसका दूसरा फीचर, बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर जिसकी मैं बात कर रहा था, वो ये है कि जैसे कि हमें कोई हिंदी के वर्ड्स इंग्लिश में कन्वर्ट करने हैं। अब आपके पास जैसे लैपटॉप है या मोबाइल है, आप उसमें आप हिंदी टाइपिंग करेंगे, कितना टाइम लगेगा। हिंदी टाइपिंग की स्पीड इतनी अच्छी हमारी नहीं होती है तो टाइम लगता है। अब इसके लिए गूगल ने बहुत ही अच्छा फीचर दिया है जिसे हम इंडियन बहुत ही यूज़ करते हैं मैसेजिंग करने में, चैटिंग करने में, सब में। दिस इज़ कॉल्ड हिंग्लिश। तो आप इस पर कुछ भी इंग्लिश में लिख सकते हैं और उसे वो इंग्लिश में या हिंदी में कन्वर्ट कर देगा। देखिए कैसे। मेरा नाम पीटर है। तो देखिए कितनी आसानी से आपकी लिखी हुई इंग्लिश मेरा नाम पीटर है को उसने हिंदी में कन्वर्ट कर दिया। मेरा नाम पीटर है और इसे ही हम इंग्लिश में कन्वर्ट करना चाहें तो ये देखिए, माय नेम इज़ पीटर। कितनी आसानी से उसने एक्चुअल वर्ड को कन्वर्ट कर दिया है। उसके साथ साथ मैं लिखना चाहूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं अब ये देखिए आपकी इंग्लिश को कितने अच्छे से उसने इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया। माय नेम इज़ पीटर, आई एम ए स्टूडेंट एंड आई लिव इन कानपुर। तो गूगल ने ये खास हम इंडियंस के लिए ही बनाया है, हमारी इंग्लिश के लिए, कि हम इंग्लिश को इंग्लिश में कन्वर्ट कर सकें। तो ये आपकी मदद करेगा। एक्चुअली आप जो किसी को कुछ इंग्लिश में कहना चाहते हैं और आप उसे इंग्लिश में बोलना चाहते हैं तो आप अपनी इंग्लिश का इनपुट बॉक्स में यूज़ कीजिए और उसे वहाँ पे वो इंग्लिश में ट्रांसलेट कर देगा। तो थैंक यू गाइस। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों के साथ शेयर करें, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इसे एंड्रॉयड ऐप से कैसे यूज़ करें और किस तरह से बाकी फ़ीचर्स गूगल ट्रांसलेटर के एंड्रॉयड ऐप में आप यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से, वो मैं आपको बताऊँगा। थैंक यू गाइस।